हम 10,000 ट्रैक्टर्स देंगे सब्सिडी पे, और हर ट्रैक्टर पे गवर्नमेंट जो है वो 5 लाख सब्सिडी देगी। अच्छा, इसमें जो हमारा पिछला प्रोग्राम था वो हायर हॉर्स पावर ट्रैक्टर प्रोग्राम था। ये हमारा हॉर्स पावर है तो इसकी रेंज 50 हॉर्स पावर से लेके 65 हॉर्स पावर है, और इसमें तमाम लोकली मैन्युफैक्चर्ड ट्रैक्टर्स शामिल हैं। इस प्रोग्राम में जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है सर 5 एकड़ एंड अबव है। हर वो फार्मर जिसको हमारे ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम में पहले ट्रैक्टर मिल चुका है वो इस साइकिल के लिए क्वालिफाई नहीं करते। प्लस सर हमने वीट ऑनर्स को 1000 ट्रैक्टर्स इनाम के तौर पे दिए हैं, वो वाले विनर्स भी इस साइकिल के लिए क्वालिफाई नहीं करते। प्लस किसान कार्ड में जिन लोगों ने डिफ़ॉल्ट किया है वो लोग भी इस साइकिल इस बैलेटिंग के लिए वो क्वालिफाई नहीं करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िम्मेदार भाइयों, आपने ग्रीन ट्रैक्टर फ़ेज़ 3 के लिए कैसे अप्लाई करना है मुकम्मल तरीका आपके साथ शेयर करूंगा। आपने अपने मोबाइल या कंप्यूटर के क्रोम ब्राउज़र में जाना है और वहां gts.gov.pk लिख कर आपने सर्च करना है। तो इस जैसा इंटरफेस एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपने सबसे पहले अपना CNIC नंबर लिखना है विदाउट डैश। डैश आपने नहीं डालनी। आपने इस फॉर्म के ऊपर आपने यहाँ CNIC लिखा हुआ है, शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है। उसके बाद आपने अपना मोबाइल नंबर लिखना है, फ़ोन नंबर यहाँ लिखा हुआ है। और उसके बाद आपने क्या करना है, ट्रैक्टर ब्रांड यहाँ लिखा हुआ है, वहाँ जो आपने ट्रैक्टर लेना है वो ट्रैक्टर ब्रांड आपने लिख देना है। इसके बाद आपने लिखना है जो आपने मॉडल सेलेक्ट करना है वो यहाँ आपने मॉडल सेलेक्ट करना है। ट्रैक्टर मॉडल यहाँ लिखा हुआ है, वहाँ आप क्लिक करेंगे तो ट्रैक्टर मॉडल आपके सामने शो हो जाएगा। तो वहाँ आपने क्या करना है, ट्रैक्टर मॉडल लिखना है। उसके बाद आपने जो कैप्चा आपको नज़र आ रहा है, 2 तीर जो नज़र आ रहे हैं उनको आपने रिफ्रेश करके जो भी आए जवाब आपने क्या करना है, उन दोनों तीरों को आपने क्या करना है, रिफ्रेश करना है। उसके बाद आपने इस कैप्चे को इंटर करना है। जो भी हिस्सा आए, जैसे फ़र्ज़ करो 26 जमा 3 है, इसको रिफ्रेश करके जो भी हिस्सा आता है उसको आपने जमा करके आपने जो सामने जो खाना नज़र आ रहा है वहाँ आपने पुट कर देना है। इसके बाद आपने नीचे जो ग्रीन सबमिट नज़र आ रहा है वहाँ आपने सबमिट कर देना है। इस तरीके से आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा।